लेटो लेटो आप इधर आइए, आप इधर ये दीदी है आपकी जी सिस्टर और आपकी छोटी सिस्टर है बहन। तो आप कहाँ से हैं सर? बेसिकली मैं तो बंगाल से हूँ। बंगाल से। तो इनका पेन काफ़ी समय से पेन ये भी बंगाल से ही? जी। अच्छा, बंगाल से आप मेरी वीडियो देख के यहाँ पे आए। तो देखिए, वैसे तो दीदी को पता ही है आपकी, ये भी आपको पेट में भी तकलीफ है। जी जी हाँ, थोड़ा सा आवाज से बोलिए। ये सब तकलीफ आता है ना, महसूस हो रहा है ये। और आप अब एक मिनट अपनी प्रॉब्लम को आप अपने आप बताएं सारी, ठीक है? अब आप अपनी प्रॉब्लम को बताएं, सारी प्रॉब्लम जो आपको प्रॉब्लम है, कब से है, कैसे, सारी बताएं। हाँ, मुझे 5-6 सालों से ये ज़्यादा है, ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है, पेट में, बैक में खिंचाव आ रहा है। और अभी जो है 6-7 महीने से मैं बिल्कुल बैठ नहीं पा रही हूँ। अभी जो मैं बैठी हूँ, ये बहुत मुश्किल से बैठी हूँ। बैक पेन आपको बैठने नहीं देता और चलने में भी मुश्किल होती है, चलने में भी खड़े भी नहीं हो पाते। आप ये बता रही मेरे नी में भी दर्द है। हाँ, थोड़ा थोड़ा ये कफ तक पूरा दर्द आ रहा है और ये खिंचाव आ रहा है, जैसे मैं बैठी हूँ। और एक साइड पे कमर में, लेफ्ट साइड में ठंडा बना रहा है अभी कुछ 1 महीने से। अच्छा, ठंडा बना रहा है। हाँ, ये थाई पर भी आता है, ये सारे बहुत टाइट हो जाते हैं। बहुत टाइट होता है। और आप ये भी बता रही हैं कि आपको सर्वाइकल भी है, ये आपको ऊपर भी आने लगा। ये साइड, हाँ, ये भी आने लगा। तो आप बता भी देंगे ऐसे करने में भी बहुत पेन आता है। हाँ। ये आपको ऐसे अगर पीछे भी हाथ ले जाती हैं तो आपको बहुत पेन आता है। ये इस तरीके से ये, तो ये सब 6-7 साल से आपको बीमारी बनी हुई है और आपने काफी इलाज कराया, कहीं कोई आराम नहीं मिला है। कुल मिला के ऐसी इन्हें कहीं कोई आराम नहीं मिला। जैसे आप यहाँ मजबूरी अलीगढ़ में लेके आए, आप अलीगढ़ यूपी में पड़ता है, आप बंगाल से आए। देखिए, आपकी सिस्टर है, इन्हें मैं बिल्कुल ठीक करूंगा। ये जबकि इन्हें डॉक्टर ने बैठने की मना कर, वैसे नमने की भी मना कर दिया होगा। जी, एकदम झुक नहीं पाती हूँ, झुकने की भी मना कर दिया, पीछे भी नहीं, आगे भी नहीं, और बैठ भी नहीं पाती है। तो बड़ी मुश्किल से बैठी हुई है अभी। हाँ, ये तो आप देख रहे हैं। जो भी आपको आराम मिले वो आप बताएंगे कि मुझे इतना आराम मिला और कहने में नहीं मिला। थोड़ा सा और मैं तकलीफ दिखा देता हूँ आपकी। लेटिए, लेटिए, बस आराम से लेटिए, साइड से लेटिए, साइड से। देखिए, इनकी तकलीफ थोड़ी सी मैं दिखा देता हूँ। देखिए, एक पैर इनका छोटा भी हो चुका है और एक पैर बड़ा थोड़ा, ठीक, थोड़ा थोड़ा इनका नी में भी पहने। देखिए, ये इनका चेहरा दिखा, थोड़ा नी में भी पहने, इधर से लगा पीछे से देखो। और ये काफी पहने नहीं है ये, और ये काफी तकलीफ है, जैसे पैर हिलाने लगे, ठीक है। और ये लेग हिलाते हैं, इसमें भी काफी तकलीफ होती है, ठीक है। ये इसमें बहुत ज्यादा है, इसमें काफी है, ये काफी है आपको, है ना जी, ठीक है। आप परेशान ना हो, आप बिल्कुल ठीक होंगी, अच्छी होंगी जी, ठीक है जी। चौथा नंबर है आपका, बुलाता हूँ थोड़ी देर बुलाता हूँ, ठीक है, बैठो। क्या लैब दे दिया आपने? लैब पे है खटपट की आवाज आ रही है? तो कुछ नहीं जी, आ रही है। हेलो, आज बैठ पेंगे हाँ बस अभी देख रहे हैं, ठीक है, अभी लाइव चला रहा हूँ। नंदर पेन से तो फटाफट